मिर्च के पौधे में मिर्च ही नहीं आता है और सारा फूल गिर जाता है। तो सबसे पहले आप लोग मेरे पौधे को देखिए, एक पौधे में ना 50 से भी ज्यादा मिर्च लगा हुआ है। तो ऐसा कैसे हुआ? सबसे पहले जब गर्मी बढ़ जाता है, मतलब टेम्परेचर जब हाई हो जाता है, उस समय मिर्च का फूल गिरता ही है। लेकिन जैसे टेम्परेचर नॉर्मल होगा ना थोड़ा, तो फूल भी मिर्च बनना शुरू हो जाएगा। अब इसके बाद भी अगर मिर्च नहीं बनता है तो सबसे पहले पानी का ध्यान देना है। जब पौधे में फूल आता है उस समय पौधे को थोड़ा सा पानी के लिए तरसाना है। मतलब जब पौधा हल्का सा मुरझाने लगे, बहुत ज्यादा नहीं। कहने का मतलब है जब मिट्टी ऊपर से 1-1.5 इंच सूख जाए उसके बाद पानी दे देना है हमें, और अच्छे से पानी देना है। उसके बाद जैसे ही फूल आता है उस समय एक और काम करना है, 50 ग्राम के आसपास लगभग मुट्ठी भर राख जो होता